नमस्ते, प्रणाम। आप लोग कैसे? उम्मीद है कि अच्छे होंगे दोस्तों। हमारे प्यारे से ब्लॉग वीडियो में स्वागत है दोस्तों। देख सकते हैं आए बकरी चराने, ब्लॉग वीडियो बना रहे हैं दोस्तों। प्लीज़ हमारी वीडियो शेयर कमेंट लाइक कीजिए। आज है 26 जनवरी दोस्तों। आप सबको 26 जनवरी की ढेर सारी शुभकामनाएं दोस्तों। और दोस्तों कैसे हैं कमेंट बॉक्स में जरूर बताना दोस्तों। कहाँ कहाँ से हमारी वीडियो देखते हैं तब भी बताना दोस्तों। हमारा शॉर्ट वीडियो गया था 26 जनवरी की। प्लीज़ आप लोग जाइए, लाइक सब्सक्राइब कीजिए चैनल को और ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट कीजिए। प्यारा प्यारा देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ का कितना अच्छा लोकेशन आ रहा है। देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ का लोकेशन कितना मस्त है। और दोस्तों आप लोग कैसे हैं? आशा होगी अच्छे होंगे। देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ से कितना मस्त इधर से भी आ रहा है। आप लोग प्लीज़ हमारी वीडियो को शेयर कमेंट लाइक कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा। बाय बाय दोस्तों।